हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे वो दो लेटर्स जो हमें बहुत कंफ्यूज करते हैं। कभी किसी वर्ड में वो कुछ और साउंड प्रोड्यूस करते हैं, कभी किसी और वर्ड में वो कुछ और साउंड प्रोड्यूस करते हैं, तो वो हमें बहुत ही कंफ्यूज कर देने वाला होता है। तो उसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैं आपकी दोस्त सरोज आज आपके साथ में हूँ कुछ न्यू वर्ड्स के साथ में, जिससे आपकी वोकैब तो इम्प्रूव होगी ही, साथ में आपकी इंग्लिश रीडिंग भी इम्प्रूव होगी। तो लेट्स मूव। वो दो साउंड है सी एंड जी। जो वर्ड्स हमने बहुत बार सुने हैं, कई बार रीड किए हैं, उनका साउंड तो हमें पता होता है, जैसे कि CAT कैट, CITY सिटी। फर्स्ट वाला वर्ड है, उसमें सी का साउंड है क, CAT कैट। एंड इन सेकेंड वन सी का साउंड है स। इसी तरह से GAS गैस एंड GEM जेम। इन दोनों में भी जी का साउंड अलग अलग है, एक में है ग और एक में है ज। तो ये कैसे होता है, क्यों होता है, इसके कुछ रूल्स हैं। आइए हम उसको डिस्कस करते हैं। फर्स्ट वी आर टेकिंग सी। When C is followed by EIY, तब C का साउंड होता है स। जैसे एग्जाम्पल्स में देखते हैं हम, इन सभी में C के बाद E आ रहा है, तो C का साउंड यहां पर होना चाहिए स। रीड करते हैं, CELL सेल, PARCEL parcel, RECENT recent, CERTAIN certain। फ्रेंड्स, सर्टेन का मीन्स होता है बिल्कुल श्योर, पक्का। जैसे अगर किसी ने हमसे पूछा कैन यू डू द फेवर, तो हम उसे कहेंगे या श्योर, सर्टेनली, बिल्कुल। नेक्स्ट इज CINEMA। इन सभी एग्जाम्पल्स में CI है, दैट मीन्स इसमें भी C का साउंड होना चाहिए। एग्जाम्पल से रीड करते हैं, CINEMA सिनेमा, CITABLE साइटेबल, इट्स नॉट सिटेबल, इट्स साइटेबल। और साइटेबल का मीनिंग होता है रिमार्केबल, मेमोरेबल, जो हमेशा हमें याद रह जाए, ऐसी चीज। ATRO एट्रो, CITY सिटी, एट्रोसिटी। एट्रोसिटी का मीनिंग है जो बहुत बुरी चीज है, जो हमें बिल्कुल गंदा लग रहा हो, जिसके लिए हमें बोलना हो कि ये तो बहुत ही बकवास है, बहुत ही बुरा है, तब हम बोलेंगे। जैसे अगर कोई पर्सन है, उसका बिहेवियर हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, तो हम बोलेंगे ही हैज एट्रोसिटी इन हिज बिहेवियर। नाउ नेक्स्ट इज Y। व्हेन C इज फॉलोड बाय Y, तब C का साउंड होता है स। इन सभी एग्जाम्पल्स में C के साथ में Y है, मीन्स C का साउंड यहाँ पे होना चाहिए स। FANCY फैंसी, MERCY मर्सी, मीन्स दया करना, पिटी, काइंडनेस। DECENCY डिसेंसी, डिसेंसी। डिसेंसी मीन्स होता है बिहेवियर बट विद मोरालिटी, जिसमें ऐसी कुछ चीज हो, ऐसी बात हो जिससे वो बहुत ही रिस्पेक्टेबल बन जाए, ऐसे बिहेवियर को हम कहते हैं डिसेंसी। जैसे कि वो गर्ल में कितनी डिसेंसी है, ऐसा कहना चाहते हैं। तो आगे देखते हैं, TENDENCY टेंडेंसी। टेंडेंसी मीन होता है प्रवृत्ति, मानसिकता, मेंटालिटी, सोच, कि आज की टेंडेंसी तो यही बनी है। अब हम देखते हैं C। व्हेन C इज नॉट फॉलोड बाय EIY, तब C का साउंड होना चाहिए क। एग्जाम्पल से देखते हैं, COT, यहाँ पे EIY इनमें से कुछ भी नहीं है, सो इसका साउंड होना चाहिए ख। तो COT cot, CUP cup, CLIP clip, CAMERA camera,
अब हम ऐसे वर्ड्स को देखते हैं जहां पर स और क दोनों साउंड आ रहे हैं। CIRCUS, यहां पे देखिए हम C is followed by I, तो यहां पर साउंड होना चाहिए स, और यहां पर C के साथ में I, E, Y, इन दिनों में से कुछ नहीं है, तो यहां पर साउंड होना चाहिए क, सर्कस, CIRCUS, सर्कस। नेक्स्ट इज CY, तो C का साउंड होना चाहिए स, और C इज फॉलोड बाय L, जो कि E, I, Y, ये इनमें से कुछ नहीं है, तो यहां पर होना चाहिए कल, साइकिल। नेक्स्ट इज CANCEL, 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 cancel। Next is CY, sigh, CLONE, clone, cyclone। Next is CON, con, CERN, son, concern। कंसर्न का मीनिंग होता है चिंता करना, फिक्र करना। जैसे कि अगर कोई दोस्त ठीक नहीं है, उससे अगर पूछा जाता है कि तुम ठीक हो, आर यू ओके, और टेक केयर, तो जब हम इस तरह की बातें उससे बोलते हैं तो उसे लगता है कि हाँ, मेरा फ्रेंड मेरे लिए कंसर्न रखता है, चिंता करता है। CIR, sir, CUMS, comes, circumstance, circumstance। circumstance का मीनिंग होता है परिस्थितियां, सिचुएशन, कंडीशंस। फ्रेंड्स, ये तो ही रूल वाइज हमने वर्ड्स को पढ़ा यहाँ पर कि जब इन सभी के द्वारा फॉलो होता है तो एस साउंड प्रोड्यूस करता है, और जब ये सब नहीं होते हैं सी के साथ में तो वो क साउंड प्रोड्यूस करता है। बट फ्रेंड्स, एक एक्सेप्शन है, वो है SOCCER। इसका प्रोनाउंसिएशन सॉसर नहीं होता है, ये है सॉकर। दिस इज सॉकर। ये फुटबॉल जैसा ही एक गेम होता है। नेक्स्ट मूव टू दी जी साउंड। जी भी, when G is followed by E, I, Y, just like C, तो G का साउंड सॉफ्ट साउंड होता है ज। एग्जाम्पल्स में देखते हैं। देखिए, इन्हीं सारे वर्ड्स में G के साथ में E है, तो G का साउंड यहां होना चाहिए ज। GEM, जेम, जेम होता है जैसे रूबी, डायमंड, ये सारे सब जेम हैं। GERN, जर्म, GENERAL, जनरल, LEGEND, लेजेंड। लेजेंड का मीनिंग होता है बहुत ही फेमस, और दूसरा मीनिंग है इसका ऐसी कहानी जो पहले कभी ना हुई हो। आपने एक मूवी देखी होगी, द लेजेंड ऑफ भगत सिंह, मीन्स भगत सिंह की ऐसी कहानी जो पहले कभी नहीं हुई। नेक्स्ट इज, यहां पर जी आई के साथ में है, तो यहां पर इसका साउंड ज ही होना चाहिए। GIANT, जाइंट, जाइंट मीनिंग है इसका वेरी वेरी बिग, ह्यूज इन साइज। MAGIC, मैजिक, यहाँ पर सी का भी साउंड आ रहा है। जब सी एंड ऑफ द वर्ड हो तब सी का साउंड होता है क। MAGIC, मैजिक। IMAGINE, इमेजिन, इमेजिन मीन्स कल्पना करना, सोचना। अब देखें हम, यहाँ पर Y के साथ में G है, तो इसका साउंड होगा ज। GYM, जिम। EGYPT, इजिप्ट, ये कंट्री है। BIOLOGY, बायोलॉजी, बायोलॉजी। अब देखते हैं, जहां पर
When G is not followed by E, I, Y, तब G का साउंड होता है G. जैसे GAS, gas, GO, go, GRIP, grip, GLOW, glow, MUG, mug, WIG, wig. अब हम उन वर्ड्स को लेते हैं जिनमें ये रूल्स फॉलो नहीं होते हैं. फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पर G के साथ में I है, E है और I है, तो साउंड होना चाहिए ज, बट यहाँ पे साउंड ज नहीं होकर के साउंड है ग. GIVE, give, GIFT, gift, GET, get, GIGGLE, giggle. Giggle मीन्स होता है अ सिली लाफ, स्टूपिड्स की तरह जो हंसी होती है उसे कहते हैं गिगल. फ्रेंड्स, आई होप कि ये एग्जाम्पल्स के थ्रू आपका कंफ्यूजन दूर हुआ होगा. आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि ये आपको वीडियो कैसा लगा. अगर अच्छा लगा है तो लाइक इट और इसे शेयर करना मत भूलिएगा. और मैं नए वीडियो में आपके एक और कंफ्यूजन को दूर करूंगी और वो है द कॉन्सोनेंट डायग्राफ्स. वो कॉन्सोनेंट डायग्राफ्स भी स्पेलिंग्स में अलग अलग साउंड को प्रोड्यूस करते हैं, जिससे हमें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है कि वर्ड्स को रीड कैसे किया जाए. तो फ्रेंड्स, वो सभी आप इजीली रीड कर सकते हैं, पर उसके लिए आपको क्या करना होगा? मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा. वेरी सिंपल. और आपको मिलेंगे न्यू वीडियोस फॉर रीडिंग. सो कीप वॉचिंग. बाय.